चिड़िया। बहुत समय पहले की बात है। एक बहुत बड़ा घना जंगल हुआ करता था। एक बार की बात है, जंगल में बहुत ही बड़ी आग लग गई। सभी जानवर आग देखकर डर गए और जान बचाते हुए इधर-उधर भागने लगे। आग लगने के कारण जंगल में बहुत ही ज्यादा भागदौड़ मच गई थी। हर कोई अपनी जान बचाने के लिए इधर-उधर भाग रहा था। इस जंगल में एक नन्ही सी चिड़िया भी रहती थी। चिड़िया ने देखा सभी जानवर बहुत भयभीत है। उसने जंगल की आग बढ़ती हुई देखकर जानवरों की मदद करने की सोची। यह सोचकर नन्ही सी चिड़िया एक नदी के पास चली गई। नदी में जाने के बाद चिड़िया अपनी छोटी सी चोंच नदी के जल में भरकर आग बुझाने का प्रयास करने लगी। चिड़िया को देखकर एक उल्लू यह सोच रहा था कि यह चिड़िया कितनी मूर्ख है। इतनी भीषण आग लगी है और यह अपनी इतनी सी चोंच से आग बुझा रही है। यह देख उल्लू चिड़िया के पास गया और कहा कि तुम बेकार ही मेहनत कर रही हो। तुम्हारे लाए पानी से यह आग कहाँ बुझेगी। इस पर चिड़िया ने बड़ी विनम्रता से जवाब दिया कि मुझे पता है, लेकिन मैं प्रयास करना नहीं छोड़ूंगी। इस भयंकर आग को बुझाने की मैं कोशिश जरूर करूंगी। यह सुनकर उल्लू बहुत ही ज्यादा प्रभावित हुआ और चिड़िया के साथ आग बुझाने में लग गया। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मुसीबत कितनी भी बड़ी हो, हमें अपना प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बाय।